एक बार हंटर्स की कुछ टुकड़ी आर्कटिक ओशन में थे और उन्हें वहाँ अजीब सी आवाजें सुनाई देने लगी थी, जिसके कारण उन्होंने देखा कि वहाँ के जानवर उस क्षेत्र को छोड़ने लगे हैं। जब उन्होंने ध्यान से सुना और इस पे काम किया तो उन्होंने पाया कि महासागर के नीचे से एक बीपिंग साउंड आ रही है, जिसके कारण वहाँ के जानवर वो जगह छोड़ने लगे थे। पर वो आवाज क्या थी उन्हें आज तक पता नहीं चला। अब जो आप जानने जा रहे हैं वो आपको चौंका देगा। एक बार रिसर्चर्स उसी ओशन में दोबारा जाते हैं तो उन्हें एक बेलुगा व्हेल दिखती है, जिसको देखकर वो रिसर्चर्स चौंक जाते हैं, क्योंकि वो व्हेल उन रिसर्चर्स की आवाज को कॉपी करने की कोशिश कर रही थी।